126 रुपये में मिल जाता है। टोरेक्स सिरप बहुत पुराना सिरप है। बात करते हैं इसके उपयोग के बारे में। इस सिरप का उपयोग सभी प्रकार की खांसी को ठीक करने के लिए किया जाता है, चाहे सूखी खांसी हो या बलगम वाली खांसी हो। ड्राई कफ, सूखी खांसी, बेड कफ, बलगम वाली खांसी, वूपिंग कफ, स्मोकर्स कफ, पोस्ट सर्जिकल ऑपरेशन के बाद होने वाली खांसी, अस्थमा के मरीज आदि में इस सिरप का उपयोग किया जाता है। इसके अलावा एलर्जी के कारण जुखाम हो गया हो, आँखों में खुजली हो रही हो, नाक से पानी आ रहा हो, छींकें आ रही हो, गले में इरिटेशन हो रहा हो, तो उस कंडीशन को ठीक करने के लिए इस सिरप का इस्तेमाल किया जाता है। अगर इसके साइड इफ़ेक्ट की बात करूं तो इस सिरप के कुछ